चलिए दोस्तों, अब इसे हम अच्छी जगह में छोड़ देंगे जंगल में, ताकि ये सांप सुरक्षित हो जाए, ये सांप का आगे जो जीवन है वो बच जाए। देखिए जैसे बहुत ज़्यादा गाना बज रहा है, तो बस हमको नहीं लगता है कि खाना में आप सभी को सुनाई दे रहा होगा। तो चलिए इसे हम उठाते हैं और चलते हैं। आप सभी को इसके बारे में और कुछ बताएंगे जब जंगल जाएंगे उस समय। देख सकते हैं बहुत मुंह आ रहा है इसका, दिखाओ तो ऐसे बोलो कि इसको छूना चाहेंगे जल्दी।